हैदराबाद में अवाम को शदीद गर्मी से 2 दिन राहत मिल सकती है और महकमे मौसमियात की जानिब से 2 दिन गैर मौसमी बारिश की पेश कयासी की गई है। महकमे मौसमियात ने कहा कि शहर हैदराबाद और अतराफ़ के इलाकों में 26 और 27 मार्च को मौसम में तब्दीली आ सकती है और गैर मौसमी बारिश का इम्कान है। इस दौरान तेज़ हवाएँ भी चलने की उम्मीद जाहिर की गई है। महकमे मौसमियात ने बताया कि शहर हैदराबाद के अलावा रियासत के दीगर अजला में भी इन 2 दिनों के दौरान बिजली की कड़क और चमक के साथ गैर मौसमी बारिश का इम्कान है। दीगर माहिरीन मौसमियात ने भी पेश कयासी की है और कहा कि शहर के इलाके संगारेड्डी, वक़ाराबाद, नारायणपेट, महबूब नगर, गदवेल, नागर कर्नूल और रंगारेड्डी अजला में भी बारिशों का इम्कान है।